देखिए दोस्तों, ये BS4 गाड़ी है, प्लेटिना गाड़ी है। और हम इसमें दिखाते हैं आपको कि बरसात के दिनों में या फिर जब हमारी गाड़ी चल रही होती है रोड पर, तो बीच बीच में क्या होता है, जब गाड़ी थोड़ी सी पुरानी हो जाती है तो इस गाड़ी में मिसिंग की प्रॉब्लम आती है। और वो हम क्या करते हैं, पेट्रोल टैंक का ढक्कन खोलते हैं, उसके बाद लगाते हैं, उसके बाद ये मिसिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो ऐसा क्यों होता है, तो आइए देखते हैं और समझते हैं इस चीज़ को। देखिए ये गाड़ी है, इसका पेट्रोल टैंक का ढक्कन है, ये चाबी हमारी ये ऑन हो गई। इसमें कुछ नहीं है, सिंपल ट्रिक है। आपको इसका ढक्कन खोलना है जब कभी सर्विस सेंटर पे या फिर नियर बाय सर्विस स्टेशन पे जाओगे आप बाइक के, तो वहाँ पे ये प्रॉब्लम आने पर क्या करना है आपको, ये जो आप एरो का निशान देख रहे हो, ये जो एरो का निशान है ये वाला, ये देखो, ये मैं दिखा देता हूँ आपको। ये एरो का निशान है छोटा सा, ये एक छोटा सा छेद आप देख रहे हो, ये है BS4 की जो सिस्टम है, उन्होंने कंपनी में क्या करा है, छेद बंद कर दिया और ये छेद यहाँ से दे दिया है। यहाँ पर एयर ब्लॉक हो जाती है, ये छेद बंद होने की वजह से, ये छेद बंद होने की वजह से आपकी गाड़ी मिसिंग करने लग जाती है और कभी कभी स्टार्ट भी नहीं होती है। ये छेद से क्या होता है, यहाँ पे हमारे दो छेद होते हैं छोटे छोटे, यहाँ इसके अंदर, यहाँ होते हैं इसके अंदर, और इसके अंदर जो पेट्रोल में गैस बनती है वो गैस यहाँ से बनती है और बन के यहाँ से निकलती है और यहाँ से सीधे इसके यहाँ से निकलते हुए सीधे नीचे पहुँच जाती है वो। तो आपको क्या करना है, सर्विस स्टेशन पे जाके यहाँ पर इसके अंदर WD-40 का स्प्रे या फिर एयर गन से एयर लगवा देनी है, एक यहाँ पर और एक इसके अंदर, ये रबड़ है इसके अंदर, वो भी आराम से स्लो एकदम, और ये इन दोनों जगह पर, ये इन दोनों जगह पर यहाँ पर। तो उससे क्या होगा, आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाएगा। और उसके बाद आपको ये हर 20 दिन में 15 दिन में आप लगा लिया करो, तो उससे क्या होगा, आपकी गाड़ी की प्रॉब्लम जो आती है मिसिंग की वो नहीं आएगी, और उसके अलावा गाड़ी अच्छी चलेगी और परेशानी भी नहीं आएगी आपकी गाड़ी में जो आती है। छेद बंद होने की वजह से क्या होता है, हमारी गाड़ी में मिसिंग की प्रॉब्लम क्यों आती है। देखो, आपकी गाड़ी में पेट्रोल डला हुआ है और ऊपर से ब्लॉकेज हो रखा है। पेट्रोल एक ऐसी चीज़ है, बहुत ज़्यादा हल्का होता है वो, तो उसमें ऊपर ऑक्सीजन निकलना होता है। अगर वो नहीं निकलेगा तो नीचे पेट्रोल टी के पास से पेट्रोल नहीं निकलेगा। अगर हम इसको हाथ से दबा देंगे तो पेट्रोल से नहीं निकलेगा पेट्रोल टी से। तो बिल्कुल सेम यही होता है, आपकी गाड़ी में ऊपर वो छेद ब्लॉक हो जाता है जिसमें एयर जाना बंद हो जाती है और नीचे पेट्रोल टी से पेट्रोल आना बंद हो जाता है। तो जैसे ही हम इसको खोलते हैं ढक्कन को, और सारी एयर प्रॉपर निकल जाती है और पेट्रोल टी से पेट्रोल आने लग जाता है, फिर उसको बंद कर देता है। कुछ दूर गाड़ी चलती है और वही प्रॉब्लम नहीं आती जो आती है, फिर थोड़ी देर दूर चलने के बाद प्रॉब्लम आने लग जाती है। अगर ये वीडियो में कुछ समझ में ना आया तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।